याद रहेंगे वो दोस्त जो सोचा था कभी नहीं बिछड़ेंगे। याद आएगा वो मॉनिटर, वो मैथ्स वाले टीचर, पीटीआई सर की डांट और स्कूल प्रिंसिपल। याद आएगी वो क्रश, वो स्कूल ड्रेस और हर वो चीज जिसने स्कूल लाइफ को अमेजिंग बनाया। याद आएगी वो बेस्ट फ्रेंड जो बात बात पे लड़ जाती थी। वो कमीने यार कैसे भूल सकते हैं कि यादें बेशुमार आएगी। याद आएगी वो मस्ती भरी रिसेस और फ्री पीरियड की यादें सराही। जैसी भी बीती हसीन बीती, सुकून से भरा लेकर हर दिन बीत गई यार वो 10th वाली क्लास भी, जिसमें जिगरी दोस्तों के साथ ढेर सारी मस्ती की थी।